Hello students, welcome to the class on current affairs, and in this class we will be dealing with the topic on economics, that is poverty estimation in India. Now, as a civil servant, as an aspirant of civil services, you must have a clear-cut idea about the poverty in India. And in order to have an idea, you must know about how much is the poverty level in India and how the poverty is calculated. Because as a civil servant, you will be implementing numerous programs, and before you implement those numerous programs at the field level, knowing about the poverty and its different intricacies will give you an in-depth idea about how important it is to eradicate poverty in India. What is the level of poverty in India? Now, when India got its independence, at that point of time, government did not had a good and a holistic idea about the poverty in India. Now, what I mean by this is that the government was viewing poverty from a singular perspective. जो poverty को जो गरीबी को देखने का नजरिया है उसमें बहुत बदलाव हुआ है हिंदुस्तान में. So the initial phase, the understanding of the poverty, it has evolved in India. In the beginning, till 1993, now this is a very, very important year. This is a year when Lakdawala committee was set up. Till 1993, our estimation of poverty was based on the singular idea of hunger. And it was based on the idea of providing some sort of calories to the people, to the poor people living in the rural areas and living in the urban areas. Now, what it means? It means that we had viewed poverty just from the perspective of providing food to the people so that they can survive. Survivability of the people, it was taken into consideration by Alag committee. Alag committee. Now, this was the committee that was given the task by the planning commission to estimate poverty. Garibi kitna hai Hindustan mein? Ye planning commission ne Alag committee ko set up kiya tha. And this Alag committee had taken into consideration only one factor. Agar koi bhi aadmi shahar mein rehne wala, agar usko 2100 calories din mein mil raha hai khane ko, सिर्फ खाने को, तो वो गरीब नहीं है. सो द पॉवर्टी वॉज अटैच्ड ओनली विद वन सिंगल पैरामीटर. सिर्फ एक ही पैरामीटर से, एक ही प्रस्पेक्टिव से गरीबी को शुरुआती दौर में हिंदुस्तान में देखा गया. द अलग कमेटी था, 2100 कैलोरीज इन्होंने बता दिया खाने वाला गरीब नहीं है, और 2400 कैलोरीज खाने वाला गरीब नहीं है जो गाँव में रहता है, और शहरों में रहने वालों का 2100 कैलोरी बोल दिया. ये पॉवर्टी को देखने का नजरिया बहुत मायोपिक था, एंड जो गवर्नमेंट के एफर्ट्स लगने थे लोगों को गरीबी रेखा से उठाने के लिए, वो बहुत कम लगने थे. क्यों? क्योंकि आपने जो मापदंड चुन लिया, जो आपने पैरामीटर चुन लिया, वो बहुत छोटा पैरामीटर था एंड बहुत हल्का पैरामीटर था. इट वॉज नॉट अ वेरी सब्सटेंटिव पैरामीटर, एंड इट वॉज नॉट द पैरामीटर दैट was difficult to achieve for the governments. So this was the singular approach towards poverty in the initial years. Then the government had set up a new committee, Lakdawala committee. Lakdawala committee. Now this committee's again mandate was to ascertain the level of poverty in India. Kitna gareeb log hai Hindustan mein aur kis parameter se isko dekha jana chahiye. Now Lakdawala committee had also taken into consideration this calorie approach, calories approach, 2400 calories and 2100 calories for the urban and for the rural. So this was something that was continued by the Lakdawala committee. But Lakdawala committee had taken into consideration the consumption pattern on consumer price index
industrial workers and consumer price index, agricultural laborers. So these were the two indices that was used by the Lakadawala committee कि जो शहरों में जो काम करने वाले industrial workers हैं वो क्या खाते हैं, उनका consumption pattern क्या है, क्या क्या वो कंज्यूम करते हैं, उसको देख के इन्होंने डिसाइड किया कि हिंदुस्तान में कितना पॉवर्टी है. नो दीज टू अप्रोचेज ऑफ द अलग कमेटी एंड द लकड़ावाला कमेटी दे हैड बीन कॉल्ड एज स्क्यूड एंड मायोपिक अप्रोचेज एंड लेटर ऑन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडर द एजेस ऑफ द प्लानिंग कमीशन हैड सेट अप अनदर कमेटी दैट वॉज नोन एज सुरेश तेंदुलकर कमेटी. नो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ना सुरेश तेंदुलकर कमेटी और दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट कमेटी दैट वॉज सेट अप बाय प्लानिंग कमीशन टू डिसाइड अबाउट हाउ मच इज द पॉवर्टी लेवल ऑफ इंडिया एंड इट हैड असर्टेन दैट अबाउट 21% ऑफ इंडिया इज पुअर जस्ट 21% एंड द पैरामीटर्स इट हैड टेकन वॉज सुरेश तेंदुलकर कहते हैं कि अगर गांव में रहने वाला आदमी है और अगर वो 27 रुपये रोज खर्च कर रहा है, सिर्फ 27 रुपये रूरल एरिया में रहने वाला अगर खर्च कर रहा है देन दैट पर्सन इज नॉट पुअर. एंड द सेम थिंग इफ वी अप्लाई टू द अर्बन एरियाज, अगर 33 रुपये शहर में खर्च कर रहा है अर्बन एरिया देन दैट पर्सन विल नॉट बी कॉल्ड एज पुअर. तो ये वाला एक पैरामीटर डिसाइड कर दिया सुरेश तेंदुलकर ने. और 27 रुपये वो किन चीज़ों के ऊपर खर्चेगा, देखिए पहला अर्लियर लाइक द अलग कमेटी एंड द लकड़ावाला कमेटी दैट वी हैड दे हैड फोकस्ड ओनली ऑन द सिंगुलर प्रस्पेक्टिव ऑफ पॉवर्टी. इट वॉज द सुरेश तेंदुलकर कमेटी एंड द सब्सिक्वेंट कमेटी दैट इज द रंगाराजन कमेटी दैट हैड टेकन इनटू कंसिडरेशन द होलिस्टिक प्रस्पेक्टिव ऑफ पॉवर्टी. गरीबी को बहुत बड़े नज़रिए से देखा गया. तो पहला नज़रिया जो देखने वाले थे, पहला बहुत छोटा था, दूसरा वाला नज़रिया बड़ा हो गया. नाउ हाउ दिस प्रस्पेक्टिव हैड चेंज्ड, नाउ द सुरेश तेंदुलकर कमेटी हैड टेकन इनटू कंसिडरेशन नॉट ओनली द फूड आस्पेक्ट, रेदर इट हैड टेकन इनटू कंसिडरेशन ट्रांसपोर्टेशन, इलेक्ट्रिसिटी, नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, इलेक्ट्रिसिटी, हेल्थ एंड एजुकेशन एज द पैरामीटर्स टू डिफाइन पॉवर्टी. और इन सब का कन्वर्जन कर दिया पैसे में. अगर 27 रुपये कोई आदमी गांव वाला खर्च करेगा तो इन चीज़ों के ऊपर अगर वो खर्च करेगा, सब चीज़ों को कैलकुलेट कर लिया तो वो गरीब नहीं है. सुरेश तेंदुलकर कमेटी का बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ बिकॉज सुरेश तेंदुलकर कमेटी ने ये सब सर्विसेज जो इलेक्ट्रिसिटी है, हेल्थ है, एजुकेशन है, ट्रांसपोर्टेशन है, फूड है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिंदगी जीने के लिए, और ये सब चीज़ें आपको 2700 रुपये में शहर में नहीं मिल सकती. सो दिस वॉज अ वेरी लो लेवल जो सुरेश तेंदुलकर कमेटी ने रखा. 2700 रुपये तो इन्होंने बोल दिया कि गाँव के लिए हैं और 33 रुपये इन्होंने बोल दिया शहर के लिए. उसके बाद में एक नया कमेटी सेटअप किया गया 2004 में, रंगाराजन कमेटी. नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, रंगाराजन कमेटी. रंगाराजन कमेटी हैड ब्रॉट अबाउट अ सब्सटेंटिव चेंज ऑफ हाउ द पॉवर्टी वॉज व्यूड. गरीबी को किस नजरिए से देखा जाए, गरीबी क्या चीज है, तो वो काफ़ी चेंज हो गया रंगाराजन कमेटी के आने से. रंगाराजन कमेटी ने ये सारे पैरामीटर्स तो लिए, फूड भी ले लिया, ट्रांसपोर्टेशन, इलेक्ट्रिसिटी, हेल्थ, एजुकेशन. इसके अलावा रंगाराजन कमेटी ने एक और इम्पोर्टेंट चीज़ को इंट्रोड्यूस कर दिया. इन्होंने हेल्थ पैरामीटर्स को, सिर्फ फूड को, कैलोरीज को नहीं लिया, कैलोरीज के अलावा आदमी कितना न्यूट्रिशन ले पा रहा है उस प्रस्पेक्टिव को भी रंगाराजन कमेटी ने देखा. और ये बहुत लो लेवल लिमिट सेटअप कर दिया था, 2700 रुपये अगर कोई खर्च कर पा रहा है, तो इस लिमिट को रंगाराजन ने चेंज करके 27 से ये 32 कर दिया गांव के लिए, और शहरों के लिए ये चेंज करके 47 रुपये खर्च कर रख दिया.
आज की डेट में अगर शहर में कोई 47 रुपए खर्च कर पा रहा है, तो सरकार ये मानती है, आज की डेट में भी यही माना जा रहा है कि वो ये सब सुविधा अपने आप को दे पाएगा। अगर ये सब सुविधा वो अपने आप को दे पाएगा तो वो गरीब नहीं है। तो दीज आर द पैरामीटर्स ऑफ हाउ द गवर्नमेंट एक्चुअली डिफाइंस पॉवर्टी इन इंडिया, एंड दीज पैरामीटर्स दे बिकम द बेसिस ऑफ द डिफरेंट पॉलिसीज एंड प्रोग्राम्स इन द स्कीम्स दैट द गवर्नमेंट एक्चुअली इम्प्लीमेंट्स। So the present scenario is, as per Rangarajan committee, about 29.5% of people are poor in India. तो 29.5% लोग हैं जो हिंदुस्तान में गरीबी रेखा के नीचे आते हैं। और गरीबी रेखा को define पहले initial way में सिर्फ एक parameter पे किया, फिर उसके बाद में वो change कर दिया सुरेश तेंदुलकर ने, parameters काफ़ी ज़्यादा हो गए। उसके बाद में जब रंगाराजन कमेटी आया तो जो भी पॉवर्टी का लेवल सुरेश तेंदुलकर ने बताया, गरीबी का लेवल, उसको बढ़ा के रंगाराजन कमेटी ने 27 रुपए से 32 रुपया कर दिया गांव का, और शहरों का बढ़ा के 33 रुपए से 47 रुपए कर दिया। और इसके हिसाब से अगर हम पूरे महीने का एस्टीमेट लगाएं, लगभग अगर 1400 रुपए आप शहर में खर्च कर पा रहे हो, अगर रहने वाले हो शहर में, अगर आप 1400 रुपए खर्च करते हो तो आप गरीबी रेखा से ऊपर हो। सो दीज आर द ब्रॉडर एस्टीमेट्स। अभी नीति आयोग ने भी पॉवर्टी एस्टीमेशन का इरादा को करने के लिए, एस्टीमेट करने के लिए एक ग्रुप बनाया है ना, अभी उसका रिपोर्ट आना बाकी है। प्रेजेंटली हमारे पास यही सब कमेटीज़ हैं जो पॉवर्टी इंडिया में एस्टीमेट करती हैं। ये तो इंडिया लेवल के ऊपर एस्टीमेशन है। दूसरा लेवल हमारे पास एस्टीमेशन है ग्लोबल लेवल के ऊपर एस्टीमेशन। नाउ ग्लोबल लेवल के ऊपर एस्टीमेट कौन करता है? द एस्टीमेशन इज डन बाय द वर्ल्ड बैंक। द वर्ल्ड बैंक भी देखता है गरीबी को, क्योंकि वर्ल्ड बैंक ने बहुत ज़्यादा एड देना होता है गरीब देशों को। तो ये भी पता होना चाहिए कि हिंदुस्तान में कितने लोग गरीब हैं। अब वर्ल्ड बैंक के हिसाब से सिर्फ 12% लोग जो हैं वो गरीबी रेखा से नीचे हैं। और गरीबी रेखा वो कैसे डिफाइन करता है? नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। गरीबी रेखा वर्ल्ड बैंक डिफाइन करता है अगर आप $1.90 पैसा खर्च कर पा रहे हो एक दिन में, तो आप गरीबी रेखा से ऊपर हो, आप गरीबी रेखा के नीचे नहीं हो। दिस इज द स्टैंडर्ड ऑफ द वर्ल्ड बैंक। नाउ अकॉर्डिंग टू दिस स्टैंडर्ड हिंदुस्तान में 12% लोग ही हैं जो गरीबी रेखा के नीचे हैं। एंड देयर इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग टू अंडरस्टैंड हियर इज, अगर हम हिंदुस्तान का देखें, पिछले कुछ सालों तक अगर हम देखें, तो हिंदुस्तान की अप्रोच और वर्ल्ड बैंक की अप्रोच पॉवर्टी को देखने में काफी अलग थी। It was quite different, but of late, now the approaches, they have coincided. Now, World Bank poverty को किस parameter consumption? देखिए, poverty का हमें कैसे पता लगता है कि आदमी गरीब है या आदमी गरीब नहीं है? National sample survey जब कराया जाता है, तो लोगों से पूछा जाता है कि उन्होंने पिछले एक साल में क्या-क्या चीज़ें वो खाते रहे हैं, कैसे उन चीज़ों के ऊपर उनका खर्चा होता रहा है। बड़ी चीज़ें लाइक हेल्थ हो गया, लाइक एजुकेशन हो गया, एक साल में याद करके बताइए आपने कब कब खर्चा किया इन चीज़ों के ऊपर, कितना कितना खर्चा किया है। और जब खाने का बात आता है तो पिछले सात दिन का उनसे रिकॉल कराया जाता, आपने क्या क्या खाया है। पहले ये था 30 दिन, आदमी से पूछ रहा था लास्ट 30 दिन में उसने कितना कितना खाया है, तो याद नहीं रहता था उसको। 7 दिन का जो इमीडिएट कंजम्पशन है तो वो उसको एक्चुअली याद रहता है। ये जो अप्रोच है 7 दिन वाला रिकॉल करना, और बड़े खर्चों के लिए लाइक एजुकेशन है, हेल्थ है, ट्रांसपोर्टेशन है, 1 ईयर, 7 दिन जो इमीडिएट कंजम्पशन है और लॉन्ग पैटर्न कंजम्पशन 1 ईयर। तो ये दोनों अलग अलग चीजें हैं। इसको बोलते हैं मॉडिफाइड मिक्स्ड रेफरेंस पीरियड। सो दिस इज द अप्रोच बाय विच वर्ल्ड बैंक हैड कैलकुलेटेड द पॉवर्टी लेवल्स इन इंडिया। जो हिंदुस्तान की ये सारी कमेटीज पहले पॉवर्टी को एस्टीमेट करती थी, ये करती थी यूनिफॉर्म रेफरेंस पीरियड।
पिछले 30 दिन का रिकॉल कराया जाता था कि आप कितना एक्सपेंडिचर कर रहे हो इन सब चीज़ों के लिए, एजुकेशन के ऊपर, हेल्थ के ऊपर, इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर। हो सकता है पिछले 30 दिनों में आपने किसी भी हेल्थ के लिए कोई खर्चा ना किया हो, तो ऐसा पता लगे तो कंज्यूम ही नहीं कर रहे हेल्थ को, या किसी आपके घर के बच्चे ने कभी एडमिशन ना लिया हो, कोई ट्यूशन ना रखा हो, तो एजुकेशन में भी वो नहीं आएगा। तो लॉन्ग टर्म कर दिया है इन चीज़ों को देखने के लिए अंडर मॉडिफाइड मिक्स्ड रेफरेंस पीरियड। तो वर्ल्ड बैंक के हिसाब से हिंदुस्तान में गरीबी बहुत कम है, सिर्फ 12% है। उनका गरीबी को देखने का नज़रिया बिल्कुल अलग है इन कंपैरिजन टू द कमिटीज दैट वी हैव। सो दिस वाज ऑल फॉर द क्लास। यू कैन सब्सक्राइब टू दिस चैनल। नेम ऑफ द चैनल इज ब्रेनी IAS।